देश के कई हिस्सों में जोरदार बारिश के कारण बाढ़ की स्थिति बन गई है। ऐसे में महाराष्ट्र के सांगली और कोल्हापुर क्षेत्रों में स्थिति बेहद गंभीर है। नदियों का जल स्तर भी खतरे के निशान से पार हो गया है। ऐसे में यहाँ 100 से ज्यादा गांव बाढ़ की स्थिति से प्रभावित हैं। बाढ़ के कहर में अब तक 27 लोगों की मौत हो चुकी है। इस स्थिति से निपटने के लिए सांगली और कोल्हापुर समेत कई और प्रभावित क्षेत्रों में नौसेना तैनात की गई है। सांगली में नौसेना की 12 टीमों को तैनात किया गया है। इसके अलावा कोल्हापुर में भी कई टीमों को तैनात किया गया है, जबकि 2 लाख से ज्यादा लोगों को सुरक्षित बचाया गया है। वहीं बचाव अभियान के तहत 268 अस्थायी शिविर लगाए गए हैं। पुणे डिवीजन में जो बारिश की परिस्थिति थी, कल से आज कल 133% रेंज हमारे पास हुए थे। आज की जो परिस्थिति है उसमें 142 है। बट एक अच्छी बात है कि कल हमारे 30 तहसील्स में अतिवृष्टि हुई थी, ज़्यादा बारिश हुई थी। आज वो संख्या केवल 7 तहसील तक सीमित है। डिवीजन में जितने भी मेजर डैम है, सब मेजर डैम्स भरे हुए हैं। अच्छी बात यह है कि भीमा जो हमारा पूरा भीमा रिवर बेड का जो भी एरिया है उसमें पूर्व परिस्थिति काफ़ी सुधर गई है। बट कृष्णा और कोयना का जो रिवर बेड है उसमें परिस्थिति अभी भी गंभीर बनी हुई है। सांगली और कोल्हापुर में जो 2 मेजर डिस्ट्रिक्ट अफेक्टेड है उस पर हम कॉन्स्टेंटली वॉच रखे हुए हैं। नौसेना के अलावा SDRF और NDRF की टीमों को भी तैनात किया गया है। इन क्षेत्रों में 125 बोटें भी तैनात की गई हैं। स्थिति का जायजा लेने के लिए राज्य के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कल हवाई सर्वेक्षण किया।